देखो खदानों से निकलने वाले पत्थरों जैसे मार्बल पर पॉलिश कैसे किया जाता है जिससे वो सोने से भी ज्यादा चमकने लगता है। चलिए जानते हैं दोस्तों। सबसे पहले फैक्ट्रियों में मार्बल को बड़ी बड़ी मशीनों की मदद से पतले पतले हिस्सों में काटा जाता है। फिर इसे दो तरीकों से पॉलिश किया जाता है। पहला तरीका ये है कि फ्लोर पर लगे मार्बल को मार्बल पॉलिश मशीन से पॉलिश किया जाता है, लेकिन जो मार्बल फैक्ट्रियों में पॉलिश किया जाता है वो शीशे से भी ज्यादा चमकने लगता है। आखिर कैसे? दरअसल इन पर नॉर्मल पॉलिश के साथ साथ फायर पॉलिशिंग टेक्निक का भी इस्तेमाल किया